नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज हम ये जो वीडियो कैमरा का फोकस देख रहे हैं, आज इसी से हम कुछ कमाल धमाल करेंगे। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। इसमें देखिए पलक में जो दो वायर निकल रहे होते हैं, उसको हम एक फेस पे लगाएंगे और जहाँ नमी वाला ज़मीन है वहाँ एक वायर लगाकर देखेंगे कि क्या होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब कर दिया करो और लाइक भी करो। और उसके बाद ये हमारा जो दो दिख रहा है प्लग, इसमें हम लगाएंगे एक वायर फेस और एक वायर न्यूट्रल। आप ऐसा घर पे या कहीं पर भी करने की कोशिश मत कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने एक वायर को लगा दिया है फेस पे और एक वायर जो कि हमारे हाथों में है। अब क्या करते हैं, हम इसको ज़मीन पे ये थोड़ा पानी हमने गिराया है, ये और ये देखा हमने कैसे इस पार, ये देखिए कैसे पूरा उजाला दे रहा है। नमी बनाने के लिए हमने थोड़ा पानी डाल दिया है इसके ऊपर। ये देखिए जहाँ पानी भी नहीं डाले वहाँ पर भी देखिए कैसे ये धुआं निकल रहा है। आपने देखा? ये देखिए ये देखिए और देखते हैं ये जलता है कि नहीं। हमारा थोड़ा थोड़ा जल रहा, हाँ जल रहा है। इसको लगाने के बाद और उसके बाद हम एक इसके ऊपर लगा कर देखेंगे कि ये इसके ऊपर लगाने से हमारा जलेगा कि। अरे ये तो बहुत जोरों से जला है। देखिए ये देखिए जल रहा है, इसे थोड़ा तेज जल रहा है। ये सही अर्थ नहीं पा रहा है। ये देखिए चल रहा है, ये इस पे भी इस पार का कर रहा है हमारा। देखिए ये देखिए जल रहा है, इसका मतलब जल रहा है। ये देखिए कितना तेज। क्या आपने ऐसा कभी वीडियो देखा था यूट्यूब पर? अगर नहीं देखा तो हम दिखा रहे हैं आपको। बस इसी बात पे भाई लाइक कर दिया करो भाई, और सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लिया करो। ये देखिए कैसे जैसे जल रहा है पूरा। लाइक करो भाई। ये देखिए पूरा धुआं निकल जाता है। ये देखिए अब देख रहे हैं, ये हमारा जो वायर है वो गलकर कैसा हो गया। अब देखिए ये देखिए ये देखिए अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में।